तो हेलो दोस्तों, मेरे पे एक प्रॉब्लम आ रही थी। कस्टमर ने मुझे वीडियो भेजा था। इसमें देखिए जो साउंड आ रहा है ना, इस कस्टमर बहुत परेशान था। अभी लास्ट टाइम ही सर्विस करके गया था और फिर इसमें प्रॉब्लम आने लगी। तो मैंने वीडियो मंगवा लिया था। वीडियो चेक करने के बाद है सही में बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। कस्टमर सही में बहुत परेशान है। फिर मैं पहुंचा, मैंने मशीन ओपन किया तो ये प्रॉब्लम आ रही है ना, इसके अंदर एक एसबी होता है। ये देखिए, ये तो ये आवाज़ करता है। ये तो वैसे सही है पर ये आवाज़ करता है। तो मैंने इसको रिप्लेस कर दिया है और ये नया लगा दिया है। अब इसका साउंड बंद हो गया और ये पहले की तरह वर्किंग कर रहा है। देखिए फ़िल्टर हो रहा है। अब इसको हम सेट करेंगे। अंदर की साइड बाहर लगा के मैं पहले चेक कर रहा था। अब मैंने इसको पूरा सेट कर दिया है। सेट करने के बाद अब ये मस्त चल रहा है।